चुप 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 चुप। कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। পাটা ধরে কি অবস্থা হয়েছে। আস্তে আস্তে আস্তে। গোলটা তুলে দিয়েছে। পুরো টাইট হয়ে উড়ে বাপরে, পুরো ভিতরে টাইট হয়ে লেগেছে। কাঁচি ছাড়া হবে না। দাঁড়া, চুপ, এও বুঝতে পারছে যে রেস্কিউ চলছে। এদিকে ওকে, ঠিক আছে। গলার কাছটা একবার করো। আরেকটা আছে গলার কাছটা। আর এই তো ধরো পুরো ধরা আছে তো। কি অবস্থা আছে তুই বুঝতে পারছি তো আমি। একবার এইরকম করো। না না তোলো তোলো। আর না, ঠিক আছে। ঠিক আছে, ঠিক আছে। শান্তি পেলে দেখো। ধরো, এনো। ওরকম করে খাবো না, এরকম করে। दोस्तों, ज़्यादातर फ्रूट फार्म में ये देखा जाता है कि चिड़ियों से फल को बचाने के लिए फिश नेट का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें ज़्यादातर चिड़िया मर जाते हैं। चिड़ियों को रोकने के लिए कहीं और तरीका भी है, जैसे फिश नेट के बदले कलरफुल मस्कीटो नेट का इस्तेमाल करना।
इसके अलावा सीडी कैसेट का इस्तेमाल, ऑडियो कैसेट टेप का इस्तेमाल करके भी चिड़ियों को भगाया जा सकता है। इसके अलावा काकताड़ियों का इस्तेमाल करके भी चिड़िया को डराया जा सकता है। वैसे ही चिड़िया का संख्या दिन प्रतिदिन घटती जा रही है। इस तरीके से अगर चिड़िया मरता रहेगा तो कई स्पीसीज कुछ दिन बाद नहीं दिखने लगेंगे।